कुत्ते ने सोचा कि पानी में कोई दूसरा कुत्ता है और उसके मुंह में भी हड्डी दबी है। बस लालची कुत्ते ने आगे पीछे सोचे बिना नदी में छलांग लगा दी ताकि उस कुत्ते से हड्डी का टुकड़ा छीन सके। नदी में कूदने के बाद कुछ देर तो उसने हड्डी मुंह में ही दबाए रखी, पर हकीकत क्या है वह जान चुका था। कुछ टाइम बाद उसे सांस लेने के लिए मुंह खोलना ही पड़ा और जैसे ही उसका मुंह खुला हड्डी पानी में जा गिरी। कुत्ता अपना उतरा हुआ मुंह लेकर किस तरह नदी से बाहर निकला और अपने किए पे पछताने लगा। इसलिए कहते हैं लालच बुरी बला है।